नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आयुष हेल्थ मंत्रा चैनल। मैं हूं आपकी दोस्त अलका। कोरोना वायरस से लड़ते हुए लोगों को 6 महीने का वक्त बीत चुका है और ज्यादातर लोग इस बात को जान चुके हैं कि इस बीमारी से लड़ने के लिए मजबूत प्रतिरक्षा प्रणाली यानी कि इम्यून सिस्टम होना बेहद महत्वपूर्ण है। जिस तरीके के हालात हैं, हमें यकीन है कि आपके सामान्य सर्दी, जुकाम या फ्लू से लड़ने के लिए दवाओं को घर पर स्टॉक किया होगा। इसमें कोई दो राय नहीं है कि दवाएं निश्चित रूप से काम करती हैं, लेकिन हम अक्सर रसोई में आसानी से उपलब्ध होने वाली सामग्री के साथ प्राकृतिक उपचार के मूल्यों को भूल जाते हैं, जिसमें से कुछ आपको सर्दी, खांसी या फ्लू से लड़ने में मदद कर सकते हैं। अदरक की चाय से लेकर हल्दी वाले दूध तक बीमार होने पर हम सभी आजमाए हुए नुस्खों का इस्तेमाल करते हैं। एक और मसाला है जो फ्लू जैसे लक्षण होने पर उन्हें ठीक करने में बेहद कारगर साबित होता है, और वो है चक्र फूल, जिसे अंग्रेजी भाषा में स्टार एनिज कहते हैं। विटामिन से भरपूर स्टार एनिज। तारे के आकार के स्टार एनिज को अक्सर प्राकृतिक चिकित्सा के रूप में जाना जाता है। इसमें उच्च मात्रा में विटामिन ए और सी होते हैं, जो शरीर में संक्रमण को ठीक करने और उससे लड़ने से बेहद मददगार साबित होते हैं। चक्र फूल में पाई जाने वाली विटामिन सी की मात्रा विशेष रूप से सर्दी में सुखदायक प्रभाव देती है। चक्र फूल के स्वास्थ्य लाभ। स्थानीय रूप से चक्र फूल के रूप में जाने जाने वाले इस मसाले को आपके शरीर के लिए किसी सुपर फूड से कम नहीं माना जा सकता है, क्योंकि ये ढेर सारे स्वास्थ्य लाभ से भरा हुआ है और प्राकृतिक रूप से आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाने में भी मदद कर सकता है। सर्दी से लड़ने में करता है मदद। स्टार एनिज में मुख्य सक्रिय तत्व में से 2 थाइमोल, टेरपेनॉल सर्दी, खांसी और किसी भी प्रकार की परेशानी को दूर करने में मदद करते हैं, जो हमारे श्वसन पथ पर हमला कर सकती है। हालांकि इस मसाले के एंटीवायरल गुणों पर अभी भी अध्ययन चल रहा है, लेकिन यह ऊपरी श्वसन पथ की बीमारियों से लड़ने में बेहद प्रभावी हो सकता है। पाचन समस्याओं के लिए गुणकारी है चक्र फूल। बढ़ते संक्रमण या वायरल संक्रमण का एक प्रचलित लक्षण गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल मुद्दे जैसे मतली या सूजन है। चक्र फूल में सुखदायक गुण होते हैं जो पाचन में सहायक करते हैं और मतली जैसे लक्षणों को नियंत्रित करते हैं। चक्र फूल उन महिलाओं के लिए भी फायदेमंद हो सकते हैं जिन्हें मासिक धर्म में ऐंठन होती है। विषाक्त पदार्थों से लड़ने और इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए शरीर को क्या चाहिए? एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी एजेंट दोनों ही चक्र फूल में भरपूर पाए जाते हैं। चक्र फूल में एंटी बैक्टीरियल और माइक्रोब फाइटिंग गुण भी पाए जाते हैं, जो इसे एक हेल्दी मसाला बनाते हैं। नियमित रूप से इसका सेवन किसी भी रूप में करने से आपकी इम्यूनिटी बढ़ा सकते हैं। कैसे करें सेवन? आप चाहें तो इसे चाय या करी बनाने के लिए इस विदेशी मसाले का उपयोग कर सकते हैं, लेकिन यह समय आपके लिए कल्पना से परे सोचने का है। अगर आप संक्रमण को दूर रखना चाहते हैं तो नियमित रूप से 1 कप चक्र फूल की चाय का सेवन करना आपके लिए एक स्वस्थ विकल्प होगा। चाय बनाने के लिए आप सबसे पहले 1 कप पानी उबालें और उसमें 4 से 5 चक्र फूल मिलाएं। इसे अच्छे से उबलने दें। पीने से पहले 10-15 मिनट के लिए इसे ठंडा होने दें। बस आपका सर्दी और खांसी से लड़ने वाला पेय मिनटों में तैयार हो जाता है। दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आयुष हेल्थ मंत्रा के वीडियो में दिए गए सभी जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। इसे अपनाकर आप अपने लाइफस्टाइल में पॉजिटिव बदलाव को भी महसूस कर पाएंगे। आयुष हेल्थ मंत्रा पर उपलब्ध कराई गई वीडियो का एक ही उद्देश्य है कि लोग स्वस्थ और आनंदपूर्ण जीवन का लाभ ले सकें। स्वास्थ्य संबंधित सभी विश्वसनीय जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें एवं आयुष हेल्थ मंत्रा की वीडियो के नोटिफिकेशन को सबसे पहले प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।